बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत के साथ होंगे। तो जी आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ चाइनीज़ पुलाव की रेसिपी, जो हम थोड़े देसी तरीके से बनाएंगे। तो वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलें जी, टाइम ज़ाया के बगैर हम रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो चाइनीज़ पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले मैंने चावल ले लिए हैं। कच्ची बासमती के चावल हैं ये, और ये मैंने लिए हैं तकरीबन 250 ग्राम। इनको मैंने 30 मिनट पहले भिगो कर रख दिया था पानी में। तो अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे तकरीबन 2 से 3 टेबलस्पून के करीब घी। घी हल्का सा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें शामिल कर देंगे एक अंडा। अच्छी तरह से हम इसको फेंट देंगे और फिर हम इसको डाल देंगे घी में, और साथ ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे काली मिर्च, पिसी हुई काली मिर्च शामिल करेंगे इसमें। एक साइड से जब अंडा पक जाएगा तो फिर हम इसकी साइड चेंज कर लेंगे और दूसरी साइड से भी हमने अंडे को अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अंडा फ्राई हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसको हमने रख देना है अंडे को साइड पर। और अब हम दोबारा से डालेंगे घी। तकरीबन 1 कप के करीब मैंने इसमें घी शामिल किया है। घी थोड़ा सा हम इसमें ज़्यादा डालेंगे क्योंकि हमें सब्जियों को भी फ्राई करना है। तो मैंने ली है बंद गोभी, गाजर और शिमला मिर्च। तकरीबन हाफ़ कप मैंने ली है बंद गोभी, हाफ़ कप शिमला मिर्च और हाफ़ कप ही मैंने गाजर ली है। अब ये तमाम सब्जियां हम डाल देंगे कढ़ाई में और हमने इनको हाई फ्लेम पर कुक करना है। सिर्फ 1 मिनट के लिए हम इनको कुक करेंगे और उसके बाद हम इसमें शामिल कर देंगे हाफ़ टेबल स्पून नमक, और इसमें डालेंगे हम तकरीबन हाफ़ टेबल स्पून के करीब पिसी हुई काली मिर्च। 2 टेबलस्पून हम इसमें सिरका शामिल करेंगे और 2 टेबलस्पून ही हम इसमें शामिल कर देंगे सोया सॉस। अब हम इसकी अच्छी तरह से मिक्सिंग करेंगे। हाई फ्लेम पे आपने इनको कुक करना है। लो फ्लेम पे करेंगे तो सब्जियां पानी छोड़ देंगी। सब्जियों को हमें ज़्यादा नहीं गलाना। अभी हम चावल इसमें शामिल करेंगे तो तब भी ये सब्जियां गल जाएंगी। अच्छा जी, इसमें शामिल किए हैं मैंने हरी मिर्चें, तकरीबन 2 से 3 हरी मिर्च ली है मैंने। और इसमें हमने शामिल कर दिया है चिकन मैंने तकरीबन 100 ग्राम लिया था और इसको मैंने बॉईल कर रेशे कर लिए थे। ये चिकन हम इसमें डाल देंगे, अच्छी तरह से हम इसको फ्राई करेंगे। तो जी उसके बाद हमने इसमें शामिल कर देना है पानी। पानी शामिल करने के बाद हम इसको ढककर पका लेंगे ताकि पानी में अच्छी तरह से बॉईल आ जाए। तो देखें जी, पानी में अच्छी तरह से बॉईल आ चुका है। अब जो चावल हमने पानी में भिगो कर रखे थे वो चावल हम डाल देंगे इसमें। अच्छी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छा, पानी देखें अब आप चावल में कितना है कि जो चावल हैं हमारे वो अच्छी तरह से पानी में डिप हो चुके हैं। चावल नज़र नहीं आ रहे, ऊपर हमें सिर्फ पानी तैरता हुआ नज़र आ रहा है। इतना हमें चावलों में पानी रखना है। अब हम इसको रख देंगे ढककर। हाई फ्लेम पर हमने इसको पकाना है तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए। तो देखें 2 से 3 मिनट के बाद कितनी अच्छी तरह से बॉईल आ चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा चम्मच चलाएंगे, हल्के हाथों से आपने इसमें चम्मच चलाना है। अब हमने इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक करना है। देखें 5 मिनट मैंने इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक किया है और उसके बाद अब आप देखें इसमें चावल में पानी भी मौजूद है। अब हम इसमें शामिल कर देंगे अंडा जो हमने फ्राई कर रखा था। छोटे छोटे मैंने इसके पीसेस कर लिए हैं। अंडा इसमें डालने के बाद बिल्कुल हल्के हाथों से हमने इसमें अंडे को मिक्स कर लेना है ताकि जो हमने इसमें सॉसेस वगैरह शामिल किए हैं वो अंडे में भी अच्छी तरह से आ जाएं। तो जी बस अब इसी स्टेज पर हम इसको दम लगा देंगे। 15 मिनट का हम इसको दम लगाएंगे। तो देखें जी 15 मिनट हो चुके हैं और मैंने इसका दम खोल दिया है और ये देखें आप कितनी परफेक्ट हमारी चाइनीज़ पुलाव तैयार हुई है। ना तो चावल हमारे जुड़े हैं और ना ही ये टूट गए हैं। बिल्कुल परफेक्ट, एक एक दाना इसका खिला हुआ है। बहुत ही आसान तरीके से ये चाइनीज़ पुलाव तैयार हुई है। आप लोगों ने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है, मुझे अपना फीडबैक भी देना है। तो चलें जी हम इसको सर्व कर लेते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं
तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। कमेंट बॉक्स में आपने अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है और मुझे बताना है कि मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लग रही हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।